सुबह 10 बजे चिड़ियों के साथ आज का मॉर्निंग ब्लॉग इन चिड़ियों के ऊपर। बिग बॉस के घर में आज 3 चिड़िया आ चुकी है और ये इनका छोटा सा आशियाना, और इस आशियाने के अंदर इनकी न्यू फैमिली आने वाली है। और ये है इनके मुखिया, जिनका नाम है चिड़िया राम, और ये चिड़िया देवी, और वो मल्टी कलर राम। ये है चिड़िया राम जी, जो हमें घूर घूर के देख रहे हैं। तो ये था आज का हमारा मॉर्निंग शॉर्ट ब्लॉग बर्ड्स के साथ। आप देख सकते हैं कि इनके खाने में बाजरा और पानी रखा हुआ है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इनकी फाइट चलती रहती है। थैंक यू सो मच।